आज महिंद्रा थार अपनी ताकत दिखाएगी जब इसका ऑफ रोडिंग टेस्ट होगा। महिंद्रा स्कॉर्पियो से तो कौन सी कार इस मुकाबले को जीतेगी? कमेंट करके जरूर बताइए। मुकाबला शुरू होने से पहले अगर आप थार लवर हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और स्कॉर्पियो लवर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पहले बारी आई महिंद्रा थार की जो आसानी से चढ़ गई पावरफुल कार जो है, फिर बारी आई महिंद्रा स्कॉर्पियो की जिसने अपने इंजन की ताकत दिखाई और पलक झपकते ही चढ़ गई। वाकई में दोनों कारों ने कमाल कर दिया।